आगे हम देखते हैं प्रोसेसर को हमने कैसे अटैच करना है मदरबोर्ड के साथ। ये हमने निकाल लिया। ये है इसका प्रोसेसर जो है i5। सबसे पहले जब हमने प्रोसेसर को मदरबोर्ड के साथ इंस्टॉल करना है तो हमने क्या है, इसकी निशानी देखनी होती है। जो आप देख रहे हो यहाँ पर ब्रिक सा कट यहाँ पर है और ब्रिक सा कट यहाँ पर है। और ऐसे ही मदरबोर्ड में भी है, मदरबोर्ड के स्लॉट में भी सेम चीज़ है। इसमें भी ये प्लास्टिक का बना हुआ है और इसमें भी बना हुआ है। इसीलिए हमेशा जब भी ये अटैच होगा तो वो ऐसे अटैच होगा सिंपली। ये हमने इंटेल i5 10th जनरेशन प्रोसेसर को मदरबोर्ड के साथ अटैच करके इसके पैनल को हम लॉक कर देंगे ऐसे करके। ये है प्रोसेसर फैन, प्रोसेसर का हीट सिंक फैन। प्रोसेसर के हीट सिंक फैन को हमने मदरबोर्ड के साथ कैसे अटैच करना है जो सेफ्टी के साथ हमारे प्रोसेसर को कोल्ड कर सके। ये आप देख रहे हो मदरबोर्ड में सुराख है, यहाँ पर है एक, यहाँ पर है एक, यहाँ पर है और एक यहाँ पर है। उसी तरह पे जो इसके पैरों में भी है प्रोसेसर फैन की जो हीट सिंक है, इसके पैरों में जो लॉक लगे हुए हैं प्लास्टिक के, इसके साथ हम लगाकर इसे ऊपर से प्रेस कर देंगे। देखो ये देखो हमने इसे अटैच कर दिया इसके साथ। इसी के साथ जो है प्रोसेसर के साथ हमारा मदरबोर्ड अटैच हो गया। और मदरबोर्ड के बाद हमने प्रोसेसर फैन को विद हीट सिंक अटैच कर दिया मदरबोर्ड के साथ। ये हमारा मदरबोर्ड प्लस प्रोसेसर प्लस हीट सिंक फैन हमारा कंप्लीट इंस्टॉल हो चुका है मदरबोर्ड में, कोर i5 10th जनरेशन। हमारे टेक्नोलॉजी में बेसिकली जो है, आप नई टेक्नोलॉजी में दो तरह की हार्ड डिस्क यूज़ होती है। एक तो बोलते हैं SSD। ये जो आप देख रहे हो ये इसकी SSD मेमोरी है जो कि काफ़ी फास्ट है। और ये है हमारी 1 TB हार्ड डिस्क। ये दोनों का काम सेम है लेकिन इन दोनों की प्रोसेसिंग में बहुत फ़र्क है। आप इसकी क्वालिटी देखोगे तो आप बेटर जान पाओगे। अब इस हार्ड डिस्क को हमने मदरबोर्ड के साथ कैसे अटैच करना है वो देखिए, जिसे हम बोलते हैं SSD। ये देखो यहाँ पर एक स्लॉट है जिसमें SSD में भी दो लॉक लगे हुए हैं। इसमें दो साइड्स हैं, ये देखो आप, और इसमें भी दो है। यहाँ पर ये बिल्कुल प्रॉपर वे से फिक्स हो जाएगी। इसे फिक्स करके और हम यहाँ पर कर देंगे। उसके बाद देखो आप, इसमें एक लॉक सिस्टम है जो हम इसे ऐसे लगा देंगे। ये हमारी SSD हार्ड डिस्क मदरबोर्ड के साथ प्रॉपर फिक्स हो चुकी है। ये देखिए, ये है 8 GB गेमिंग DDR4 मेमोरी रैम।
ये देखिए, ये 8 GB की रैम है जो स्पेशली गेमिंग पीसी के लिए यूज होती है। देखिए इसमें भी इसे हमने कैसे रैम को इंस्टॉल करना है मदरबोर्ड पर, आप ध्यान से देखिए। इसके जो नीचे वाला पैनल है इसमें एक कट इधर है और इधर से पूरी साफ है। सेम उसी तरह से है जो मदरबोर्ड में भी स्लॉट्स है, जो मदरबोर्ड में भी वैसे ही है। ये देखिए मदरबोर्ड पर देखेंगे आप, ये देखिए एक स्लॉट में इसके बीच एक काट है और ये ऐसे ही फिक्स होगी। हम इसे ऐसे भी लगा सकते बिल्कुल भी, हम इसे करेक्ट वे के साथ ऐसे ही मदरबोर्ड के साथ अटैच कर सकते हैं। देखो मैं करके बताता हूँ आपको। ये जो है लॉक सिस्टम है, जब हमने रैम को अटैच कर दिया तो ये लॉक इसके साथ अटैच हो जाएगा। ऐसे ही हमने किया है एक मदरबोर्ड पर। अब तक हमने प्रोसेसर लगा चुके हैं, प्रोसेसर फैन विद हीट सिंक और SSD हार्ड डिस्क एंड रैम DDR लगा चुके हैं हम। आगे है हमारे पास Asus का 2GB NVIDIA चिपसेट ग्राफिक कार्ड। इसकी अनबॉक्सिंग देखो, ये है न्यू टेक्नोलॉजी में ग्राफिक कार्ड। इस ग्राफिक कार्ड के ऊपर भी आप देखोगे हीट सिंक लगी हुई है, जैसे हमने प्रोसेसर पर मैनुअली लगाई है। लेकिन इसमें हमने मैनुअली कुछ नहीं लगाना, ये सब कुछ लगाई है, जस्ट हमने इसको मदरबोर्ड में फिक्स करना है। तो इसकी मदरबोर्ड में जो स्लॉट है, वो जो ग्राफिक कार्ड है वो इस स्लॉट पर फिक्स होगा, जो ग्राफिक कार्ड की स्पेशल पोर्ट होती है, और ये इसी पर ही हो सकता है, किसी और पर हम नहीं कर सकते। इसको भी हम ऐसे ही करेंगे। सबसे पहले इसके नीचे रिमूव करेंगे, ये हमने रिमूव कर दी और अब हम इसे लगाएंगे। जी अब तक हम मदरबोर्ड में ग्राफिक कार्ड, प्रोसेसर फैन, रैम एंड SD हार्ड डिस्क अटैच कर चुके हैं। तो यहीं तक जो हमारा मदरबोर्ड की इंस्टॉलेशन हमारी प्रॉपर हो गई है। अब इसके बाद हमने जो है मदरबोर्ड को हमने कैबिनेट के साथ फिक्स करना है। इसे हम लगा लेंगे। देखो ये जो वायर्स आप देख रहे हैं, ये मदरबोर्ड को हमने क्या है सेफ्टी के साथ यहाँ पर हमने अटैच करना है विद स्क्रू ड्राइवर। तो मैं इसकी वीडियो नहीं बनाऊंगा स्क्रू कसने की, क्योंकि इसमें टाइम बहुत वेस्ट होगा। चलो मैं इसे स्किप करता हूँ।